अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ये एक ऐसा काढ़ा है जो आपको हेल्दी के साथ साथ पीने में भी आपको काफ़ी टेस्टी लगेगा और साथ में इम्यूनिटी भी बढ़ा देता है। कफ, फीवर, गले की खराश में काफ़ी आपको आराम देगा। आप इसे दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं और ये बहुत ही इजी भी है बनाने में। एंड आई रिक्वेस्ट आप मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। टेक केयर।